दोस्तों, मैं श्यामल वेलकम करता हूँ मेरे चैनल पर। उम्मीद करता हूँ आपको जो बारिश है सब ठीक है और आप भी बहुत बढ़िया हैं। मैं रूम के थोड़ा सा बाहर खड़ा हूँ, मेरे जो बैल्कनी है उसके साइड में मैं खड़ा हूँ। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब घर में रह रहे हैं और घर में रह के आप लोग थोड़ा सा जो गवर्नमेंट का रूल है उसको पालन करिए। इससे क्या होता है, हमारे देश में जो कोरोना वायरस है वो स्प्रेड नहीं होगा। तो दोस्तों, आज जो नया वीडियो में एक दादा के बारे में बोलूँगा जो अनुपम दे दादा है, त्रिपुरा का रहने वाला। तो त्रिपुरा का जो अगरतला है वहाँ दादा का घर है। तो उसमें दादा ने क्या है कि एक जो रणजी ट्रॉफी है क्रिकेट का, रणजी ट्रॉफी का खेला है। दादा अभी वहाँ से निकल गया है। अभी वो जो वुमेन्स क्रिकेट टीम है उससे 3 साल से काम कर रहे हैं। वो जो दादा है उसके बारे में आपको बताऊंगा। दादा का जो शौक़ है, थोड़ा सा हॉबी है, तो दादा ने मुझे व्हाट्सएप से वीडियो शेयर किया है। तो चलिए दादा का जो छोटा सा लाभबार्स और बारिश का कॉलोनी है उसके अंदर आपको विजिट कराऊँगा और कुछ जो इन्फॉर्मेशन है आपको शेयर करूँगा। तो मतलब मैं उम्मीद करता हूँ कि जितना सारे लोग मेरे साथ जुड़े रह रहे हैं, मैं सबको नमस्कार करता हूँ। और इसलिए कि सब लोगों ने मेरा वीडियो देखते हैं और मैं दिल से दुआ करता सभी को, आप लोग घर में रहिए और ठीक ठाक रहिए। और जो मेरा जो चैनल है छोटा सा पैरॉट श्यामल ब्लॉगर चैनल, प्लीज़ दोस्तों सबको रिक्वेस्ट है कि जो लोग नया है चैनल में प्लीज़ शेयर कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो घंटा बटन है वो भी बजा दीजिए। तो उसमें क्या होता है, जैसे मैं नया वीडियो डाउनलोड करूँगा आपके पास आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज ज़्यादा बकवास नहीं, वीडियो के अंदर घुसते हैं। और जो अनुपम दे दादा है, मतलब इतना महान आदमी है, तो मेरे से संपर्क किया है। तो उस दादा को असंख्य, मतलब जिसको बोलते हैं ना बंगाली में, बहुत सारे शुक्रगुजार करता हूँ और थैंक यू बोलता हूँ। तो चलिए दादा का जो छोटा सा फार्म है उसके अंदर घुसते हैं। दोस्तों, यही है दादा जिसने रणजी ट्रॉफी क्रिकेट टीम में खेला है। उसके बाद अभी वो अवसर लेके, जिसको एक्स बोलते हैं ना, एक्स उसको छोड़ के अभी वुमेन्स जो क्रिकेट टीम है उसमें काम कर रहे हैं। यही है दादा जिसका नाम है अनुपम दे। दोस्तों, ये दादा है। अभी देखिए सुबह का टाइम में दादा ने जितने सारे बार्ड्स है, लाभ बार्ड्स है और बाजिश बार्ड्स है, उसको दाना पानी दे रहे हैं। और साथ में दादा का जो मतलब पेट्स के ऊपर लाभ है, प्यार है। देखिए आप लोग कितना दूर से मेरे पास वीडियो आया। मैं वेस्ट बंगाल का रहने वाला हूँ, अगरतला का त्रिपुरा से वीडियो सेंड किया है मुझे। और देखिए दोस्तों, ये जो दादा के पास छोटा सा कॉलोनी है, दोनों कॉलोनी लाभबार्ड से और बाजिश का जो कॉलोनी है दोस्तों, दादा ने उसको डेली सुबह और शाम जैसे बोलता है ना, सुबह का टाइम दादा देखिए जितना सारे पालक होता है, साग जिसको बोलता है, दादा ने धोके उसको एक साथ दे दिया है। दोस्तों, आज का जो वीडियो है थोड़ा सा कुछ इन्फॉर्मेशन टाइप का है और कुछ दादा का जो एक्सपीरियंस है, कुछ ज़्यादा मोटिवेशन होना चाहता है। तो दादा ने बार्ड्स को सेल करना चाहता है, बट मैंने इसको बोला है कि बार्ड्स को आप रख दीजिए, इसको सेल नहीं करिए। तो इसमें क्या होता है, दादा का थोड़ा सा मोटिवेशन हो गया है और कुछ दादा ने लाभ बार्ड्स और बाजिश का जो बार्ड्स है कुछ लेना चाहता है। तो इस खुशी में कि दादा के से बात किया हूँ, थोड़ा सा आप वीडियो शेयर कर दीजिए। इसमें क्या थोड़ा सा मोटिवेशन भी मिल जाएगा और आपका नंबर भी मैं शेयर कर दूंगा। आप किसी से बात करना चाहते हैं तो आपको नंबर भी मिल जाएगा। दोस्तों देखिए, एक मोटकी के अंदर कितना सारे बारिश का बच्चा निकल रहा है। तो इतना सारे चीक्स है दादा के पास और मोटकी थोड़ा सा उल्टा टाइप का है। तो इसमें क्या होता है, मुर्गी का चिक्स जितना है ना सब बाहर आ नहीं पाता, इसका ना बिल्कुल पड़ा रहता है। दोस्तों, जितना सारे में मतलब बहुत सारे दोस्तों ने क्वेश्चन पूछा है कि जो लाभ बार्ड्स है उसको कॉलोनी में रख सकता है कि नहीं रख सकता। मैं बिल्कुल बोलता हूँ दोस्तों, कॉलोनी में बिल्कुल आप लोग रख सकता है और बाजिश बार्ड का भी कॉलोनी में रख सकता है। ये जो कॉलोनी है इसके को कुछ फ़ायदा और कुछ नुकसान है। इसको जो वीडियो, इसके लिए मैं नेक्स्ट जो वीडियो है इसके ऊपर बनाऊंगा और आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करूंगा। दोस्तों, ये जो देखिए दादा का हाथ में जितना सारे लाभ बार्ड्स का, ये बाजिश बार्ड है, बाजिश बार्ड का जो चिक्स है देखिए रखा हुआ है। और ये जो मुटकी के अंदर जो पोटी करता है ना बाजिश बार्ड, उसको पैर में लग जाता है। इसको भी आप लोग देख के एक बार क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। इसमें क्लीन करना बहुत ज़रूरी पड़ता है। तो इसमें क्या होता है, बार्ड्स बिल्कुल सही रहता है, नहीं तो मुटकी के अंदर भी बार्ड्स मर जाता है। और थोड़ा सा गर्मी अभी आने वाला अप्रैल महीना मतलब चालू हो गया है, इसमें क्या है, गर्मी थोड़ा सा बढ़ गया है। तो गर्मी होने से क्या होता है, बारिश का थोड़ा सा क्या होता है, सांस लेने में थोड़ा दिक्कत होती है। और तो अभी ब्रीडिंग का तो और भी दिक्कत होता है। तो इसलिए दोस्तों सबको मैं रिक्वेस्ट ये करना चाहता हूँ कि शाम को टाइम ORS जो होता है ना, ORS थोड़ा सा पानी के साथ मिक्स करके प्रोवाइड करिए। नहीं तो अब बोलिए ORS नहीं खरीद पा रहे तो आपको क्या करना है कि 1 लीटर जो पानी होता है ना, 1 लीटर पानी में आपको 5 चम्मच शक्कर लेना है, जिसको चीनी बोलता है, शुगर बोलता है, उसके से 1 चम्मच सॉल्ट लेना है, नमक जिसको बोलता है, नमक डाल दीजिए, डाल के उसको मिक्स करके बार्ड्स को दीजिए। उसमें क्या होता है, कोई दिक्कत नहीं होता है। तो दोस्तों चलिए, दादा का जो कॉलोनी है लाभ बार्ड्स का उसके अंदर चलते हैं। कुछ ऐसे टाइप का आपको वीडियो मिलेगा, क्योंकि ये जितना सारे वीडियो है व्हाट्सएप से आए हैं। तो व्हाट्सएप में आने के बाद मैं थोड़ा सा उसको एडिट करके ऐसे आपको सेपरेट करके आपको दिखा रहा हूँ। क्योंकि दादा ने जितना सारे फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास हो चुका है, थर्ड क्लास का कुछ बार्ड्स मुर्गी के अंदर बैठा हुआ था। देखिए मुर्गी थोड़ा सा उल्टा टाइप का है। इसमें मुर्गी का ये फायदा है कि बार्ड्स है ना, जितना ठीक से अंदर से बाहर नहीं आ पाएगा। और दादा का जितना सारे कॉलोनी है देखिए बिल्कुल केज और जो रिंग बोलते हैं इससे बना हुआ है।
और बिल्कुल सेपरेट, बिल्कुल अलग से बना हुआ है। इसमें बहुत सारे वैरायटी का बर्ड्स है एल्बिनो मार्क्स से लेके ब्लू मार्क्स, कोबाल्ट मार्क्स और येलो फिशर, हाँ जितना सारा रिंग रेक का जितना सारे बर्ड्स है दादा के पास रखा हुआ है। दादा ने शायद जो बिना रिंग वाला होता है, नॉन रिंग वाला बार्ड्स दादा ने रखा है। दोस्त मेरे जो वीडियो देख रहे हैं सबको रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं इसमें क्या है, रिंग और नॉन रिंग वाला जो बार्ड्स होता है लाभ बार्ड्स, इसको बिल्कुल सेपरेट रखना है। दोस्तों चलिए कि मटकी के अंदर घुसेंगे, उसके घुसने से पहले आपको थोड़ा सा उसका जो चीक्स है वो आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये जो चीक्स है कितना अच्छा से आपको दिखाई दे रहा होगा। इसमें देखिए वायलेट मार्क्स है, साथ में जो कोबाल्ट मार्क्स, ये भी बाक्स दोनों बार्ड्स चीक्स है इसके अंदर। कितना सारे, इतना अच्छा मतलब ब्रीडिंग प्रोग्रेस है दादा का थर्ड क्लास का। तो इसमें वो अच्छा ब्रीडिंग क्लास है, ब्रीडिंग प्रोग्रेस है, बिल्कुल ये चीक्स रखा हुआ है दादा ने। और दादा का एक जो हिस्सा है, दादा ने इससे जितना चीक्स होता है ना, दादा बेच के फिर बार्ड्स खरीद के ले आता है, बार्ड्स का फूड्स लेके आता है। हाँ तो देखिए दादा का जितना सारे कॉलोनी है इसमें कितना अच्छा सा दिखाई दे रहा है आप सभी को। तो दोस्तों मैं ये बोलना चाहता हूँ, जो लोग पूछते हैं ना दादा सेपरेट से आपको बार्ड्स ब्रीडिंग करवाना चाहिए, नहीं तो कॉलोनी में ब्रीडिंग करना चाहिए, इससे कुछ फ़ायदा कुछ नुकसान है। आप सभी को मैं नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें आपको बता दूंगा सबको। और उससे बाद भी एक मुटकी आपको दिखा देता हूँ। देखिए ज़बरदस्त ब्रीडिंग है। जो लाभबार्ड्स है देखिए कितना अच्छा सा दिखाई दे रहा है आपको आपके सामने। और शायद एक कोबाल्ट मार्क्स भी है, शायद ब्लू मार्क्स उसको लग रहा है। और ये पीछे एक फिशर बार्ड्स है। उसके बाद दूसरा एक मोटकी में देखिए 2 चीक्स से 3 अंडा पड़ा हुआ है। और बाकी सारा जो मोटकी है एक करके थोड़ा सा करके आपको मैं दिखा दूंगा। जो नेक्स्ट मोटकी है इसमें देखिए शायद 6 अंडा है। 6 अंडा के अंडा ही लग रहा है फर्टाइल है। जितना सारे बार्ड्स है अभी थर्ड क्लास का चल रहा है दादा के पास। और एक मोटकी है, इस मोटकी के अंदर 3 चिक्स है। ये शायद फिशर का ही चिक्स लग रहा है मुझे। तो जितना सारे मुझे मोटकी थोड़ा सा वीडियो के मिला है, दादा ने शेयर किया। ये एक मोटकी है देखिए, इसके अंदर 5-6 चिक्स है। तो बहुत अच्छा लगा ऐसे देखते। अभी ये देखिए दूसरा एक मोटकी, इसके अंदर भी 5 चिक्स रखा हुआ है। तो इतना देख के बहुत दिल खुश हो जाता है। जो लाभार होता है ना उन लोगों को देख के बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए जितना सारे बार्ड्स है अभी ये बिल्कुल चिक्स है। तो ये चिक्स अभी निकल गया है, अभी दादा ने इसको सेपरेट करके रखा है। फिर नेक्स्ट जो ब्रीडिंग आएगा उसके अंदर दादा ने छोड़ेगा। तो ये देखिए जितना सारे बुल है, फिशर है और लुटिनो फिशर है, बुल है और जितना सारे चिक मार्क्स है और फिशर है, सब बार्ड्स एक साथ छोड़वा है। और दूसरा एक मोटकी के अंदर हम आपको तो दिखाया था। अच्छा ये नेक्स्ट ये एक आ गया है, इसमें भी तो ये जो मोटकी है इसके अंदर 4 चिक्स है। और 4 चिक्स का जो कलर है बिल्कुल ज़बरदस्त कलर है। देखिए बिल्कुल बुल है, लुटिनो टाइप का है, डायलूट वाला है, साथ एक मोम मार्क्स भी है। कॉलोनी है देखिए, दादा ने जो प्लास्टिक वाला बर्तन होता है ना इसमें दादा ने खाना नहीं दिया। ये जो मटकी जो लकड़ी होता है, लकड़ी का मतलब बर्तन है, उसमें दादा ने चिक्स रखा है, मतलब फूड रखा है प्रोवाइड करने के लिए। दोस्तों चला जाता है फिर नेक्स्ट जो दादा का कॉलोनी है, बाजिस का कॉलोनी है। बाजिस का कॉलोनी के अंदर शायद 15-20 पेयर दादा ने बोला था, 20 पेयर है। तो ये देखिए छोटा सा दादा का कॉलोनी है। मोटकी कैसे लगा है, इसमें शायद चिक्स आपको दिखाई दे रहा है दूर से एक। और जितना सर बहुत सारे वैरायटी का इसमें बार्ड्स है, नॉर्मल भी है, थोड़ा सा स्पेंगल भी है और थोड़ा सा 2-4 बड़ा जो किंग साइज का लाभ बार्ड होता है, किंग साइज का बाजिस बार्ड है वो भी है। और थोड़ा सा दादा ने देखिए थोड़ा सा स्पेंगल टाइप का जो बार्ड्स है किंग साइज का, ये देखिए कैसे खा रहा है, लोगों को फीडिंग करवा रहा है। तो सबसे अच्छा तो यही है, जितना सारे बार्ड्स है मैं आपको बताया था। और जो बाजिस बार्ड्स है तो कॉलोनी में अच्छा बीट तो करता है, बड़े लोग सबसे ज़्यादा फाइटिंग तो करते रहता है कॉलोनी में। इसलिए बोलता हूँ जो लोगों ने जितना सारे कॉलोनी के बार्ड्स प्यार आप लोग छोड़ रहे हैं तो उसका कॉलोनी का थोड़ा सा उसका जो साइज़ है थोड़ा सा बड़ा करिए। और आपको मोटकी देने के टाइम एक साथ ही आपको सबको मोटकी देना है। जैसे आपके पास 10 पेयर बार्ड्स है, उसको 15 पीस आपको क्या करना है, मोटकी देना है। इसमें क्या हो जो आपको वो लोग पसंद करेगा उसमें वो लोग क्या करेगा, बीट करेगा। और दोस्तों ये चीज़ तो है सभी को। और जैसे वो लोग से कोई चिक्स निकल जाएगा ना उसको बिल्कुल आपको सेपरेट करना है, नहीं तो वो क्या करता है दूसरा जो प्यार है उसके साथ प्यार तोड़ के वो लोग मतलब आपस में प्यार लगाता है। इसमें क्या होता है, ये जो बार्ड्स है तो उसका ब्लड लाइन थोड़ा सा वीक हो जाता है। ब्लड लाइन वीक होने से क्या होता है, जैसे गर्मी पड़ता है ना, वीक होने से क्या करता है वो एक्सपायर हो जाता है। तो सबको गुजारिश है, जैसे बार्ड्स है ना पूरा जितना सारा चिक्स निकलता है तो आपको सेपरेट करना है। तो उम्मीद करता हूँ आपका जो वीडियो है दादा का जो थोड़ा सा फार्म था मैं आप लोगों को सब वीडियो शेयर किया। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कॉलोनी का क्या खासियत है और इसके बारे में आपको बताऊंगा। आज का वीडियो इतना तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।